हेलो, मेरा नाम भूपेन चौधरी है। मैं आप अपना चैनल देख रहे हैं बीमर राइडर। मैं आज आपके लिए अनबॉक्सिंग लेके आया हूँ फ्लिपकार्ट से एक्शन गोप्रो कैमरा की। तो आप चलिए देखिए कैसा है कैमरा। तो चलिए दोस्तों, आज स्टार्ट करते हैं हम अपने एक्शन प्रो कैमरा की अनबॉक्सिंग। चलिए, ये है मेरे पास सीज़र और ये देख सकते हैं जैसे कि आप, ये चारों तरफ से पैक है, मैंने खोला नहीं अभी तक ये। चलिए उसको काटते हैं। और इसके अंदर कुछ होता नहीं वैसे। चलो इसको भी काटते हैं। ये वैसे मैं 10-12 दिन पहले मंगाया था मैंने, तो आज मुझे इसको अनबॉक्सिंग करने का टाइम मिला है क्योंकि आउट ऑफ स्टेशन गया हुआ था। तो चलिए इसको कट करते हैं। पैकिंग वैसे बहुत सॉलिड आती है क्योंकि ये कहीं कोरियर वगैरह कहीं गिरते रहते हैं कहीं ना कहीं ऑफिस वगैरह में, तो इसलिए कुछ टूटे नहीं इसकी वजह से। चलिए, जैसा कि आप देख सकते हैं इसके साथ फुल एक्सेसरी हुई फिट है शायद पहले से। देखिए शायद जैसा कि आप देख सकते हैं इसके साथ ही एक्सेसरी है पूरी। ये रहा हमारा कैमरा। इसके मैं आपको रिकॉर्डिंग करके दिखाऊंगा किस तरह की इसकी रिकॉर्डिंग होती है। वैसे चाहे तो आप इसको किसी बाइक के आगे या हेलमेट पे जैसा आप चाहो ऐसा लगा सकते हैं। ये इसके साथ एक्सेसरी है सारी। ये इसके मैनुअल जो उसके बारे में फीचर्स हैं इसके सारे, उनको हम साइड में रखते हैं। चलो, और ये जो है ये इसके शायद ये बैंड है, इसको लगाने के इसके। चलिए, इसका कुछ काम तो वैसे है, इसको रख देते हैं फ़िलहाल के लिए। जब मैं आपको इसकी राइडिंग दिखाऊंगा बाइक पे इसकी, तो उनको फिट करने के लिए आपको तरीके बताऊंगा, सब चीज़ सिखाऊंगा। और ये की सारी एक्सेसरीज है। चलिए साइड में ये चार्जिंग पिन, ये डाटा केबल चार्जिंग। चलो इसको भी हम साइड में रख देते हैं फ़िलहाल के लिए। चलिए, अब आती बात कैमरे की। कैमरे की बात जाती, चलो कैमरे का भी कुछ करते हैं। इसके लिए कुछ हमें अब वो ऑन करके, इसको ऑन का तो फिर मुझे पता नहीं है, देखते हैं ऑन कहाँ से होता है। ऑन यहाँ से होता है शायद। इस कैमरे को पहले इस बॉडी से बाहर निकालते हैं। चलिए, रुकिए 1 मिनट। ये खुल गया। ये कैमरा वैसे वाटर प्रूफ होता है। आप पानी में डालिए कहीं डालिए कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसके बाद वाटर प्रूफ है, इसको लगाने के बाद। इसको हटाने के बाद कोई वाटर प्रूफ नहीं है। ओह नाइस। ये ओके की बटन है। और मैं आपको ये कैमरा, ये है शायद इसकी जो बैटरी है वो शायद यहाँ पर है। इसकी बैटरी ये रही। इसकी बैटरी को निकालते हैं जरा, देखते हैं कितने एमएच की है क्या है। ओहो, ये तो सिर्फ 900 mAh की है। काफ़ी चलती है। बैटरी अभी फुली हुई है थोड़ी सी, मगर ऐसी होती है सारे कैमरों में, जहाँ तक कि मैंने यूट्यूब पर वीडियो देखी है। चलिए इसको अब लगा देते हैं इसको। भाई मैं तो वीडियो बनाने में हाथ काँप रहे हैं भाई, मैंने आज तक कभी वीडियो बनाई या नहीं है। चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। शायद इसकी बैटरी चार्ज नहीं है, मुझे शायद, जहाँ तक कि मुझे तो लगता है।
चलो मैं चार्ज करके आपको फिर दिखाता हूँ। क्या दोस्तों देख सकते हैं ये मैंने चार्जिंग पर लगा चुका है। उसके देख सकते हैं रेड कलर की लाइट जल रही है। तो इसके चार्ज होने के बाद ही मैं आपको बता सकता हूँ कि कैसा काम करता है। चलिए वेट करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं ये हो चुका है चार्ज। तो मैं अब आपको दिखाता हूँ मैं इसको ऑन करके। इसको जो ऑन करेंगे वो मोड के बटन से पीछे से करेंगे। तो ये देखिए ब्लू कलर की लाइट जल चुकी है और ये हो गया है स्टार्ट। और ये ग्रीन कलर का लाइट जल जाए समझ लो ये हो गया स्टार्ट। तो चलिए मैं आपको इसकी वीडियो रिकॉर्ड करके दिखाता हूँ थोड़ी सी आपकी इसकी वीडियो क्वालिटी कैसी है और इसकी साउंड क्वालिटी कैसी है। तो चलिए देखिए दोस्तों जैसा कि अब मैं अपनी छत का मैं ऊपर जाके मैं वीडियो टेस्टिंग कर पा रहा हूँ। देख सकते हैं आप किस तरह की वीडियो है, इसकी किस तरह की नहीं है। आपको अगर ये चाहिए तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन पे मैं नीचे दे दूँगा। तो आप देख लीजिए कैसा लगा आपको, ये खुद ही आप डिसाइड करिए। चलो आपने देख ही लिया होगा ये एक्शन प्रोग्राम की वीडियो रिकॉर्डिंग कैसी है, साउंड क्वालिटी कैसी है। तो सच में ये कैमरा मुझे तो लगा है बहुत बेस्ट। तो आपको ये चाहिए तो लिंक नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में दे ही रखा है। और इसकी है ठीक है, मतलब ज़्यादा मतलब ज़बरदस्त भी नहीं कह सकते। राइडिंग की वीडियो अब मैं आपके लिए बनाऊंगा इसी कैमरे से। तो देखते हैं कैसी वीडियो है। आगे चल के आपको मैं वीडियो एक दो डालूँगा। तो देखते हैं फ़िलहाल। तो नीचे मुझे बताइए कमेंट में कैसा है। तो आप प्लीज़ मुझे सपोर्ट करिए, लाइक करिए, शेयर करिए एंड कमेंट करिए। धन्यवाद।